एक मोटी सी क्यूट बिल्ली जिसका नाम कालू था, हमेशा देर तक सोती रहती थी। ओनर रोज चिल्लाता, कालू स्कूल बस मिस हो जाएगी। एक दिन ओनर ने बिल्ली को टाइम पे जगाने के लिए एक छोटा सा अलार्म क्लॉक उसके पास रख दिया। सुबह जैसे ही ट्रिंग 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 हुआ, कालू ने आंख खोली और गुस्से में अलार्म को टमाटर समझकर उस पर छपाक से थप्पड़ मार दिया। अलार्म गिरकर और तेज बजने लगा। ट्रिंग ट्रिंग ट्रिंग। कालू घबराकर बेड से जंप मार के भाग गई। ओनर ने दूर से देखा और बोला, वाह, आज तो टाइम पे जग गई। कालू शर्माते हुए चिल्लाई, म्याऊ, मेरा दुश्मन अलार्म है, इसी की वजह से। मॉरल: कभी कभी हमें अपने कंफर्ट जोन से निकलने के लिए एक छोटा सा अलार्म ही काफी होता है। स्टोरी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना।